हेलो फ्रेंड्स, तो वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्निकल पीरी। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है ट्रू कॉलर, हाउ टू ऐड वाइब्रेट साउंड इन मैसेज। तो अभी आपको देखो, आपको जो मैसेज आता है, ठीक है, मैसेज में क्या होता है कि आपको वाइब्रेट, आपको डायरेक्ट मैसेज का टोन ही आता है, ठीक है, मैसेज का साउंड नहीं आता है। तो मैसेज का साथ उसका साउंड का साथ आपको वाइब्रेट चाहिए, तो ठीक है। तो उसको वाइब्रेट को कैसे उसको इनेबल करना है, कैसे टर्न ऑन करना है, मैं आपको आज ये पूरा यहाँ में सोल्यूशन जो है बताने वाला हूँ। तो ये जानने के लिए आपको वीडियो पे बने रहिए और साथ ही साथ इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए पहला जो स्टेप है, आपको प्ले स्टोर में जाना है। प्ले स्टोर में जाने के बाद आपको सर्च कर लेना है ट्रू कॉलर। ट्रू कॉलर सर्च करने के बाद आपको यहाँ में ट्रू कॉलर को ओपन कर लेना है, कौन सा आपने यहाँ में इंस्टॉल किया हुआ है। ट्रू कॉलर को ओपन करने के बाद आपको देखना है कि आपको ट्रू कॉलर का वर्जन जो है वो अपडेट है कि नहीं है। अपडेट नहीं होने से आपको अपडेट कर लेना है। टेक्निकली क्या होता है कि ट्रू कॉलर का साइड से कुछ सेटिंग्स वगैरह चेंज कर देता है, तो इसका वजह से ओल्ड वर्जन में यहाँ में अच्छा से वर्क नहीं कर पाता है। तो इसके लिए आपको अपडेट कर देना है। अपडेट करते ही आपको होम पेज में जाना है, फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है। रिस्टार्ट करने के बाद आपको ट्रू कॉलर को ओपन कर लेना है। ट्रू कॉलर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ में थ्री लाइन्स का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आपको थ्री लाइन्स में क्लिक कर लेना है। थ्री लाइन्स में क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करके नीचे में आपको मिल जाएगा एक सेटिंग्स का ऑप्शन, तो आपको इस सेटिंग्स में क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ में मिल जाएगा साउंड का ऑप्शन, तो आपको साउंड में जाना है, ठीक है। साउंड में जाने के बाद आपको यहाँ में एक मैसेज, ठीक है, आपको यहाँ में एक बार देख लेना है मैसेज साउंड ट्रू कॉलर मैसेज वाइब्रेट, ठीक है। तो आपको यहाँ में वाइब्रेट का ऑप्शन है, तो आपको क्या करना है, इसको इनेबल करना है, ठीक है। तो आपको ये ऑफ होगा, तो इसलिए आपको वाइब्रेट नहीं आ रहा है, तो इसको इनेबल करना है। इनेबल करते ही आपको मैसेज के साथ एक वाइब्रेट का साउंड भी आ जाएगा, ठीक है। तो यही था आज का प्रोसेस। तो आशा कर रहा हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।